Without your course and without your guidance, I was feeling like a wanderer in the sea, which where I cannot get the directions and anything I cannot see. You know, it was seeming very difficult for me to clear the examination. But when when I found you, it really really helped me. It really does. मैंने आपका कोर्स बाय किया तो वहां पे सब कुछ, मतलब मुझे ऐसा लगा कि ओके ठीक है, ये जो अरेंजमेंट्स है सारा क्लासिफाई करके सब कुछ बता दिया ना, ये पढ़ना है ना, ठीक है अभी मैं ये पढ़ सकती हूँ. तो वो अब वो चीज पढ़ एक सकते हैं, वो वो एक बहुत ही गाइडेंस मिल जाता है कि ये राइटर्स हैं, इन इनको पढ़ना है। बिल्कुल इन्हीं आपको पढ़ना है, तो वो एक बहुत बड़ी हेल्प होती है. Hi Simple, how are you? I'm all well, ma'am. How are you? I'm good too, and congratulations, very very heartiest congratulations on such a big achievement. We all are very very proud of you. Thank you so much, ma'am. And I'm getting congratulations from you. And you're in front of me, so it's really a pleasure for me. I'm so happy to see you as well. Thank you so much, and it is a proud moment for all of us that our students are have performed so well and are making us feel so proud. Thanks a lot, ma'am. I could not achieve anything just without you, without your guidance. I'm So I truly think grateful it is a mutual contribution, so for credit that. definitely goes to you for putting in so much hard work, for burning that midnight oil, preparing yourself so deeply and so perfectly for this exam. Yeah, ma'am, that's very true. But without your course and without your guidance, I was feeling like a wanderer in the sea, which where I cannot get the directions and anything I cannot see. You know, it was seeming very difficult for me to clear the examination. But when I found you, it really really helped me. It really does. Thank you so much, and I would pass on all your all the blessings and acknowledgement that you've just shared with me to my mentors who have kind of shaped my life and made me the person I am. So thank you so much. Thank you. I'm very, very touched. To you too, ma'am. I So Dimple, I truly have a bunch of questions for you, because as you know that we would really want our students to talk about how they prepared, how was their preparation journey, so that that can help all the other aspirants to not make mistakes and to follow a streamlined path and achieve success. So thank you so much, first of all, for joining us for this interview. thank you, ma'am, for giving me the opportunity, because I'm also willing to share my experiences and I have a lot to speak about it. Wonderful, wonderful. So before we dive into any questions, I would first want to know more about you. Where are you from? Your educational background, your journey so far. How did you stumble upon this idea that you want to pursue next? So ma'am, I'm from Ajmer. Basically, Ajmer is in Rajasthan. It's a district in Rajasthan, and I have completed my graduation from our city only. And after graduation, I felt like I should pursue my master's, that is in English literature. I was very much determined, and I was very much confident about it that yes, I would have to go with English literature and a master's. So I first gave CUET PG examination to get the Central University, and I really did that. So I got Central University of Rajasthan for Wonderful. my MA. I have completed my master's from there, and after that, when I was going into the path of getting master's and all, I was clear that I would be an assistant professor, nothing Wonderful. else. Wow. There were things people that were saying that you should pursue B.Ed. also. So I was very much clear that I am not at all going to do that, because I was clear that I would clear NET examination and then I would be an assistant professor. It was very much clear in my mind. So after passing the examination, I
bought your course, and that's how I claim. Wow. Not in And person. when did you enroll for the course, and when and for how long did you prepare for NET? Ma'am, it took me 1 year, whole 1 year. Actually, I was in last semester of my master's, and I knew that I'll be giving examination after it, so I should prepare from now. So I was searching on internet that which, you know, what are the courses available for NET examination preparation, and what are the mentors. I watched your video, mock videos on YouTube, and mock courses also are available. So I demo courses are there, right? Demo lectures. So I have seen that, and I bought your course in my last semester of my master's. Okay. I was preparing from there only. I was listening to your audios every day for about 4 to 5 hours. That is the time I have given to your audios. I was listening them, preparing my notes. I jotted down each and every word that is important. You also say in audios, na, that this is the thing that you should care about. You should have to go into the, you know, summary, and you know, you also say this. So, exactly. I wrote each and everything that is important and that was uttered from your mouth. And there, around 6 months after, about the complete, when I was about to complete my master's, I'm ready with the treasure of my notes that I prepared with the help of your editor. So, and then I was revising. Yes, ma'am. And then you revise. So, Dimple, tell me one thing that आपने बताया कि आपने ग्रेजुएशन एंड मास्टर्स किया है इंग्लिश लिटरेचर में. सो मास्टर्स के काफी सारे स्टूडेंट्स का ये पूछना होता है, कहना होता है कि मास्टर्स या बैचलर्स में हमने जो पढ़ा है क्या वो सफिशिएंट है नेट के लिए, क्या वो पढ़ के हम उन नोट्स को पढ़ के या इग्नू के मटेरियल को पढ़ के हम नेट क्लियर कर सकते हैं क्या? आपका क्या मानना है इस बारे में? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि नेट का सिलेबस बहुत बहुत फास्ट है, बहुत फास्ट है. इंग्लिश लिटरेचर सिर्फ नेट में उतना ही नहीं आता है जितना कि आपने ग्रेजुएशन या मास्टर्स में पढ़ लिया है, वो बिल्कुल भी इनफ नहीं है. हालांकि वो हम पढ़ते हैं तो उससे हमें हेल्प जरूर मिलेगा, बट पूरा कंप्लीटली उसी चीज पे रिलाय हो जाना इज नॉट गोइंग टू हेल्प. आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा आपको कोर्स. सी मैम, आई ऑल्सो कम फ्रॉम अ मिडिल क्लास बैकग्राउंड, सो यू नो जो स्टूडेंट्स होते हैं, हम होते हैं, हम ऑप्शंस ढूंढ रहे थे. आई वॉज फाइंडिंग ऑप्शंस कि कोर्स ना बाय करना पड़े, ना पैसे थोड़ा ना लगे हमें वीडियोज देखकर और कोर्स, बट वैसे होता नहीं है एक्चुअली, आपको पढ़ना पड़ता है. वो है. एंड आपको क्यों लगा कि आपको कोचिंग क्लास का जरूरत है? मतलब क्या चैलेंजेस आपको फेस करने पड़े जब आप खुद से प्रिपेयर कर रहे थे, जिस वजह से यू डिसाइडेड कि नहीं, यू वांट टू ऑप्ट फॉर अ कोचिंग क्लास? ओके, मैम, मैंने जैसे आपको बताया कि इंग्लिश लिटरेचर में मैं जब नई थी, मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि इतना सारा है, मतलब क्या किधर, मतलब क्या क्या है और कितनी पेजेस खुलेंगे, है ना. ये इट वॉज लाइक लेयर्स ऑफ द अनियन, आई वॉज यू नो पीलिंग इट एंड फाइंडिंग इट मोर एंड मोर. सो मुझे चाहिए था कुछ एक ऐसा, मतलब चीज, एक ऐसा प्लेटफॉर्म या कुछ तो हेल्प मिल जाए. जैसा कि मैंने आपको बताया कि वांडर इन द सी डू नॉट हैव द डायरेक्शन एंड डू नॉट न्यू कि कितना दूर और जाना है, पता नहीं था कुछ जाना. मैंने आपका कोर्स बाय किया तो वहां पे सब कुछ, मतलब मुझे ऐसा लगा कि ओके ठीक है, ये जो अरेंजमेंट्स है सारा क्लासीफाई करके सब कुछ बता दिया ना, ये पढ़ना है ना, ठीक है अभी मैं ये पढ़ सकती हूँ. तो वो चीज वो एक गाइडेंस मिल जाता है कि ये राइटर्स हैं, इन इनको पढ़ना है, बिल्कुल नहीं आपको पढ़ना है, तो वो एक बहुत बड़ी हेल्प होती है. जी मैम जी, बहुत टाइम सेव हो जाता है एक्चुअली स्टूडेंट्स का. नहीं तो आप खुद से करते हैं तो आपको देन फिर पास्ट ईयर पेपर्स और को रेफर करके पैटर्न समझना पड़ता है, उसी में कहीं 6-7 महीने तो लग जाते हैं ये फिगर आउट. हाँ मैम बिल्कुल चले जाएंगे. तो वो एफर्ट और वो मेहनत आपने ऑलरेडी हम लोगों के लिए की हुई है, तो मेरे को उस चीज का एडवांटेज मिला. एंड ऑल्सो मैं एक चीज और है कि मैं सुनकर याद करती हूँ, मतलब मुझे जल्दी लर्न होता है जब कोई आपको समझा रहा होता है. तो एक तो आप जो बुक से लर्निंग करने में, सिंपली बुक से आपके नोट से लर्न करने में, ऑडियोज को सुनने में ये डिफरेंस है कि
आप जब फर्स्ट टाइम आप रीड करते हैं, देन आप ऑडियो को जब सुनते हैं तो इट्स काइंड ऑफ यू नो समवन इज मेकिंग यू अंडरस्टैंड द पॉइंट, समवन इज मेकिंग यू अंडरस्टैंड द थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन लिटररी क्रिटिसिज्म एंड इन थ्योरी पार्ट, समझ तो उस चीज में बहुत अच्छे से समझ में आ जाते हैं मैम। में आ जाता है। एंड आपने ऑनलाइन क्लासेस फिर क्यों चूज करी? मतलब आई होप कि अजमेर में भी आपको ऑफलाइन क्लासेस वगैरह का ऑप्शन होगा, सो ऑनलाइन क्यों चूज किया? बिकॉज अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स फील कि नहीं, कोचिंग क्लास में जाके ही हम रेगुलरिटी से पढ़ पाते हैं या फिर हम बहुत अच्छे से समझ पाते हैं, तो आपका क्या टेक था इस पे? मैम जब मैंने आपका कोर्स परचेज किया था तो आई वाज ऑलरेडी इन माय मास्टर्स, सो मुझे मुझे नहीं लगता था कि मैं यूनिवर्सिटी से बाहर जाके कोचिंग इतना ट्रेवल करके पढ़ पाऊंगी, तो मेरे को वो चीज बहुत टाइम सेविंग और मेरे पास में मतलब यू नो आपके सिटिंग टेबल पे आपको सब कुछ मिल रहा है, आप पढ़ सकते हो, नोट्स बना सकते हो जब भी आपको टाइम मिले जिस भी समय में। मैं मोस्टली रात को पढ़ाई किया करती थी, जल्दी सुबह उठकर करती थी, तो वो एक सेल्फ पेस्ड लर्निंग मिल जाती है ऑनलाइन क्लासेस में जो कि आपको वैसे पॉसिबल नहीं है मिलना। नहीं हो पाती दोनों चीज, फिर बैलेंस भी आप कैसे करेंगे, वो वाली बात भी है। बिल्कुल। तो थोड़ा सा मुझे अपने स्टडी रूटीन के शेड्यूल के बारे में बताइए कि आपने जब पढ़ाई चालू करी तो आप कितना देर रोज पढ़ते थे, और मंथ में आप कितना, मतलब आपने कोई टाइम टेबल वगैरह बनाया था तो वो क्या था? मैम आपने खुद ने भी जो है ना कोर्स में शुरुआत में बता रखा है कि आपको ये इस तरीके से पढ़ना है तब आप पूरा करके कंप्लीट कर पाएंगे, आपने खुद बता रखी है वो चीजें, तो मैंने वो फॉलो किया डेफिनेटली। पर मैंने एक गलती की थी कि उस गलती के कारण मैं फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं निकाल पाई थी। वो गलती ये थी मैम कि मैंने सीरियसली, मेरे को लगा मैंने तो नोट्स बना लिए हैं, रिवाइज भी कर लिए हैं, अभी हो जाएगा ठीक है, तो इट्स नॉट अबाउट, ऐसा होता है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको सीरियसली पढ़ाई करनी पड़ती है, बहुत सारा टाइम डिवोट करना पड़ता है, देन ओनली यू विल एबल टू क्लैरिफाई द एग्जाम। सो व्हाट आई डिड इज आई स्ट्रिक्टली फॉलोड 8 to 10 hours स्टडी एवरी डे फॉर अबाउट 4 months। यू नो ओके, व्हेन फर्स्ट अटेम्प्ट आई कुड नॉट वाओ, क्लियर द एग्जाम इन फर्स्ट अटेम्प्ट, सो इट वॉज काइंड ऑफ अ शॉक फॉर मी, ओ माई गॉड व्हाट हैपेंड। सो आई थॉट कि नो, सीरियस लर्निंग, अ सीरियस रूटीन हैज टू बी देयर टू क्लियर द एग्जामिनेशन, एंड फॉर द नेक्स्ट अटेम्प्ट आई डिड नॉट वांट एनी एक्सक्यूजेस टू बी कि इसलिए नहीं हुआ उसलिए नहीं हुआ, मुझे करना ही था। मैंने कहा अभी मैं मतलब रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ, मुझे पढ़ना है, और मैंने वाकई अराउंड 4 months 8 to 10 hours की स्टडीज के बाद स्ट्रिक्टली वंडरफुल। मतलब 4 4 मंथ्स के लिए अगर आपने 10 आवर्स रेगुलरली पढ़ा है, सो हैट्स ऑफ टू यू एंड टू थैंक दैट यू। डिटर्मिनेशन एंड कंसिस्टेंसी दैट यू हैव पुट इन। यस मैम, कंसिस्टेंसी प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल, बिकॉज आप ऐसा नहीं होता है कि आपने 15 20 days पढ़ा एंड देन आपने फिर कुछ मजे किए और पार्टी की और छोड़, थोड़ा सा उसको लीव करना वो बहुत बड़ी गलती हो जाती है हमसे, आपको कंसिस्टेंटली पढ़ना ही पड़ता है उस चीज के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। एंड डिस्ट्रैक्शंस, आई एम श्योर कि आप कॉलेज में भी थे तो काफी फ्रेंड सर्कल और डिस्ट्रैक्शंस आए होंगे, तो उसको आपने कैसे ओवरकम किया? इतना कंसिस्टेंट होके 4 मंथ्स 10 आवर्स कैसे दे पाए आप? मैम मास्टर्स मेरी ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी थी, तो मैं कंप्लीटली फ्री थी उस प्रिपरेशन करने के लिए, सो मेरे को इन्वायरमेंट मिल रहा था, सब कुछ मिल रहा था, तो कोई भी डिस्ट्रेक्शन बेसिकली था नहीं। इट वाज अ फाइट काइंड ऑफ विद माई सेल्फ कि मैं कितना कर पाती हूँ, कोई दूसरे डिस्ट्रेक्शन नहीं है, या आपको अपने आप से ही लड़ना पड़ा था। जैसे कि आपको हर दिन ये याद रखना होता है कि आपको पढ़ना है और आपका एग्जाम है, आपको डिसिप्लिन होना पड़ता है, आपको यू नो वो जो एक कैलकुलेटिव जो स्टडी होती है ना कि नहीं इतने आवर्स ये इतने आवर्स ये इतने आवर्स ये, उस पे अपने आप को टिके रहना टिकाए रखना ना वो इम्पोर्टेंट था। बहुत बहुत बड़ा वो है। एंड आई थिंक आप हाँ लोगों का तो जब नेट हुआ था दिसंबर में, उससे राइट बिफोर, 1 महीने पहले दिवाली थी, तो वो दिवाली के पीरियड में हाँ भी मतलब कंसिस्टेंटली पढ़ना, तो वो क्या टू बोला थ्री आपने? हाँ मैम वो मुझे लगा था कि क्यों दिवाली आई है, मतलब 2 3 दिन खराब होंगे और वो हुए भी, पर ऐसा नहीं है, नहीं, मतलब बट आपको देन 2 3 दिन के बाद में वापस शिफ्ट होना, कई बार लोगों का दिवाली ब्रेक ना 15 20 दिन का हो जाता है, दैट इज द प्रॉब्लम। फेस्टिवल देन है, टू। मनाइए बिल्कुल, लेकिन मैं एक बात ही बोलना चाहती हूँ कि मैम अगर इस तरह से कुछ मतलब आपको ना अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड और सेल्फ कॉन्फिडेंट रखना पड़ता है, सेल्फ एस्टीम आपको हाई रखनी पड़ती है, अगर आप मान लीजिए कि स्ट्रिक्ट शेड्यूल से पढ़ भी रहे हैं लेकिन
कुछ रीजंस की वजह से, और सबकी लाइफ में ऐसी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती रहती हैं। अगर आपको 2-3 डेज 4 डेज तक अगर कुछ मुश्किल के कारण नहीं भी पढ़ पा रहे हैं, तो उसमें आप अपने आपको इस तरह से घबरा नहीं जाना है कि नहीं अभी क्या होगा, या स्ट्रेस नहीं ले लेना है। उस समय में भी अपने आप को काम रख के आपको पढ़ना होता है, तो दैट इज ऑल्सो बिल्कुल इम्पोर्टेंट। बिल्कुल मतलब आप एक्सेप्ट कर लो कि ठीक है 2-3 डेज गए हैं, अभी मैं वापस पढ़ लूंगी, उस चीज को रिवाइज कर एग्जैक्टली लूंगी, exactly. फिर वो हो होता है ना, जाएगा। जैसे हम कोई शादी वगैरह में जाते हैं तो बहुत हम बाहर का खा लेते हैं, बहुत पेट हमारा अनवेल हो जाता है, बहुत ब्लोटेड फील होता है, तो वो 2-3 दिन आप जो डिटॉक्स कर लेते हैं, उसके बाद घर आके आप अगर खिचड़ी खा लेते हैं तो वो काइंड ऑफ बैलेंस हो जाता है. वैसे ही है लाइफ में भी, कि 2-3 दिन नहीं पढ़ा तो 2-3 दिन उसको कॉम्पनसेट करने के लिए थोड़ा ज्यादा पढ़ लिया. हाँ, पर आपको उसको ऐसे नेगेटिव नहीं ले लेना है कि अभी क्या, तो वो चीज है। और बहुत बहुत बढ़िया बात. मैं बहुत ओवर थिंक कर लेती हूँ, तो वो मेरे लिए एक था ओ कि काम रखना मेरे लिए इम्पोर्टेंट था, और वो मैंने किया। बहुत. और कैसे आपने, मतलब मुझे ये बताइए कि जैसे आपने मॉक टेस्ट और ऑनलाइन टेस्ट भी आपने दिए थे, और यस मैम। उसको आपने कैसे यूज किया अपनी प्रिपरेशन जर्नी में? हाँ मैम, व्हाट हैपेंस इज कि आप पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, रिवाइज करते जा रहे हैं। इंग्लिश एक थ्योरी सब्जेक्ट है, तो आपको बस वो मतलब रीड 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 रट्टा मारना पड़ता है, लर्न करनी पड़ती है चीजें, मगअप करनी होती है, डेट्स याद रखनी होती है। बट बिल्कुल टेस्ट सीरीज वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। वो आपको जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो आपको पता लगता है कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आपने तो लर्न कर लिया, बट क्वेश्चन कैसे पूछेगा उस चीज का आइडिया होना बहुत जरूरी है। और आप कितना लैग ना आप हो, आपको किस पॉइंट पे, कौन से आपके वीक पॉइंट्स हैं और जिन पे आपको वर्क करने की जरूरत है, वो आपको टेस्ट सीरीज सॉल्व करने के बाद ही पता चलता है। तो वो बात बहुत पता चलता इम्पोर्टेंट। है. जी मैम, और आपने कितने मॉक टेस्ट दिए होंगे? हम लोगों के पोर्टल से लिए थे मॉक टेस्ट आपने? यस मैम, अराउंड 20-30 मॉक टेस्ट आए आपके बिफोर अच्छा, एग्जामिनेशन। यू हैव गिवन फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो थे. वंडरफुल यस मैम। वंडरफुल. एंड पास्ट ईयर पेपर्स को भी आपने फॉलो किया था? उनको भी क्या सॉल्व किया था? नो मैम, नो आई डिडंट, बिकॉज वो एक तरह से वही है कि क्वेश्चन पेपर पैटर्न समझना होता है ना आपको, कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन में एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो उसी चीज के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हेल्प करते हैं। तो मैंने हालांकि 5-10 पेपर्स देखे हैं, उसके बाद मैंने पढ़ाई की एंड देन मैंने टेस्ट दिए थे। टेस्ट दिए. और बाकी तो जो ऑडियो लेक्चर्स में, जो मैं पेपर्स हर लेक्चर में समझाती थी साथ में, कि इस राइटर पे ये क्वेश्चंस आए हैं पास्ट ईयर में, तो वो तो आप साथ में नोट डाउन करते ही थे. ऑलरेडी बताते जाते हो ना, मैंने वो भी नोट्स में ही लिख लिए थे कि जैसे आपने एक ऑथर बताया पढ़ाया, उसके बाद आप बता देते हैं कि ये क्वेश्चंस हैं जो कि इन ऑथर के वर्क से या इन ऑथर की बायोग्राफी से पूछे गए हैं, तो वो वहीं पे लर्न करती गई थी मैम साथ। वहीं पे आप लर्न करते हैं फिर. वंडरफुल वंडरफुल. और जैसे आपने बताया आप ओवर थिंक बहुत कर लेते हैं, तो एग्जाम से पहले मुझे पक्का लगता है कि आपको बहुत एंग्जाइटी प्रेशर फील हुआ होगा, क्योंकि आपका एक अटेम्प्ट ऑलरेडी आपको लगा था आप क्लियर कर लेंगे बट नहीं कर पाए, तो सेकेंड अटेम्प्ट में एक अलग टाइप की नर्वसनेस बहुत कॉमन है, तो उसको फिर आपने कैसे बहुत फेस किया? तो उसको हाँ कैसे फेस किया? मैम, बहुत सारी नेगेटिविटी सराउंड कर लेती है हमें, है ना। और एग्जाम के प्रेशर में स्पेशली इतना डर लग रहा होता है कि होगा भी या नहीं होगा, ये इनफ है क्या जो मैंने पढ़ लिया है, या क्या होने वाला है ना, कुछ नहीं पता होता है। मैं हमेशा ही आई नेवर नेवर फेल टू डू योगा एंड मेडिटेशन एवरी डे, सो इट रियली हेल्प मी टू डू कम आउट ऑफ द एंजाइटी एंड नर्वसनेस ओके ऑल्सो। सो मैं वाओ हमेशा ही वंडरफुल. मेडिटेशन में आप क्या जी करते हैं, मुझे मुझे समझना है. मैं नॉट जस्ट फ्रॉम द प्रिपरे एग्जाम प्रिपरेशन टाइम, बट आई एवरी डे डू दिस, आई नेवर फेल टू डू दिस। इवन प्राणायाम आई डू एंड डीप ब्रीदिंग आई डू, इट रियली काम्स योर सेल्फ। आपको उस समय में जब आप ध्यान में बैठे होते हैं या आप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कर रहे होते हैं, तो आप ना अपने आप को समझने की शक्ति मिलती है, अपने आप को कॉन्फिडेंट, वो चीजें आपको मंत्र बोलने होते हैं कि आई एम कॉन्फिडेंट, आई एम आई सब ठीक होगा, आई विल डू अफर्मेशंस भी इट। आपने प्रैक्टिस करे? बिल्कुल बिल्कुल आपको पॉजिटिविटी बहुत बहुत हद तक पॉजिटिविटी देता है। और रही बहुत बात बहुत योगा, बढ़िया बात. हाँ, तो आप जब सिटिंग बहुत देर तक सिटिंग करके पढ़ रहे होते हैं, ओनली पढ़ रहे होते हैं, और जब एक एक पॉइंट आता है ना, मेरे साथ तो ये होता है, मुझे नहीं पता दूसरे स्टूडेंट्स के साथ होता है या नहीं होता है, अराउंड 4-5-6 आवर्स पढ़ने के बाद में आपका एक सैचुएशन पॉइंट आता है कि नहीं अब भी नहीं जा रहा है कुछ भी दिमाग में, अब नहीं होगा सॉरी। तो उस समय बिल्कुल में आप
फिजिकल एक्सरसाइज की बहुत जरूरत होती है, वो अब तो वो मैं करती थी। हाँ जी मैम, बहुत ही तो मैं अमेजिंग। और पूरा ये आई थिंक स्ट्रेचिंग कंटिन्यू। और वो सारी चीजें अच्छी कार्डियो वगैरह करके थोड़ा अच्छा फील करते हैं, हम वापस रिलैक्स अच्छा हो सही जाते हैं बात है। हम वापस। इतना जो 10 घंटे का जो प्रेपरेशन है उसको सस्टेन करने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तभी मुझे भी बहुत लग रहा था बहुत कि 4 महीने तक आपने 10 घंटे अगर पढ़ा है तो साथ में ये जो मेडिटेशन योगा है इसने आपको वो एनर्जी दी कि आप 10-12 घंटे तक अपने दिमाग को यूज कर सके। बिल्कुल मैम, बिकॉज योर बिल्कुल माइंड आफ्टर अ पीरियड ऑफ टाइम आपका माइंड जवाब देता है, मतलब कि हैंग होने लगता है या कुछ अंदर अभी नहीं जा हो रहा है, जाता। तो फिर से आपको फिर से वो पूरी एनर्जी आपके अंदर ही जो होती है उसको निकालनी पड़ती है, क्रिएट करनी पड़ती है ना, निकालना फ्रेश हो सही जाते हैं बात भी। है। एंड ये बहुत अच्छा एग्जांपल दिया आपने कि वो माइंड एकदम हैंग हो जाता है। तो वो है ना कि जैसे अगर हमारा फोन हैंग हो रहा है तो उसको थोड़ी देर के लिए अगर आपने रीस्टार्ट हाँ कर दिया है तो वो वापस से, जी तो वो ये मेडिटेशन योगा कहीं ना कहीं हमारे पूरे सिस्टम को रीस्टार्ट करने का काम करते हैं। बहुत ही बिल्कुल अमेजिंग, बहुत ही अमेजिंग। एंड स्टडी मटेरियल और रिसोर्सेज आपने क्या यूज करे पेपर 2 की प्रेपरेशन में स्पेसिफिकली? स्टडी मटेरियल्स मैम, मैं टू बी ऑनेस्टली आई वुड से कि मैंने आपके नोट्स के अलावा कुछ भी नहीं देखा, कुछ भी नहीं। मतलब मेरा ये था कि ये जितना पढ़ना है वो सब इसको अगर रट लिया ना तो काम हो जाएगा, यही पढ़ना है और कुछ नहीं पढ़ना है। मैंने कोई भी दूसरी बुक्स कंसल्ट नहीं करी एक्सेप्ट लिटरेरी टर्म्स एंड लिटरेरी थ्योरी, क्योंकि वो बेटर एमएस अंडरस्टैंडिंग के ब्रांड्स लिए, हाँ थोड़ी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने वो थ्योरीज की, मतलब जो लाइंस होती है ना वो कभी कभी इंपॉर्टेंट होती है, वो पूछी जाती है आपसे, तो मैंने उसके लिए जरूर वो पढ़े थे। बाकी मैंने आपके नोट्स के अलावा कुछ भी नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं। अभी भी मुझे पढ़ना होता है तो मैं वही रिवाइज करती हूँ। वंडरफुल वंडरफुल। एंड क्रोनोलॉजी बेस्ड क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट करें, कैसे तैयारी करें उसके लिए? मैम आई वुड से कि ये स्टूडेंट्स के लिए, आने वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इतना, मतलब अराउंड एट क्वेश्चंस जो थे वो क्रोनोलॉजी बेस्ड थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है मैम क्रोनोलॉजी के क्वेश्चंस का, आपसे सिर्फ वही वही क्वेश्चंस आपको है ना ईयर याद करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो कोई भी इसको ना इतना हल्के में ना लें कि ठीक है मैंने वर्क्स तो याद कर लिए बट ईयर याद नहीं है, उससे कुछ होगा नहीं, क्योंकि क्रोनोलॉजी लर्न होनी चाहिए। और स्पेशल स्पेशलिटी इन योर ऑडियो कोर्सेज इज दैट वॉट एवर द वर्क्स दैट यू हैव टॉट अस इज इन द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑलरेडी, बिकॉज यू टीच तो इन अ सीक्वेंस ऑल्सो। आई डिडंट, मुझे बहुत ज्यादा उस पे अटेंशन पे करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि मेरे नोट्स बने हुए ही उस तरीके से थे, है ना, ऑलरेडी तो मेरे को आपको सीक्वेंस में ऑटोमेटिकली उस लर्न सीक्वेंस में ही याद होते गए। हो गए कि ये और फिर ये, तो वो मुझे बहुत सही लगा बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। क्रोनोलॉजी। कुछ ऐसा पोर्शन था सिलेबस का जो आपने छोड़ा, जो आप टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से कवर नहीं कर पाए? यस मैम, और वो मेरे को रिग्रेट भी रहेगा हमेशा ही, कि मतलब हमेशा तो नहीं, मैं आगे वाले एग्जाम में उसको अगर मैं पेपर 1 पे थोड़ा ज्यादा फोकस करती तो मुझे लगता है कि मेरा JRF होता या मेरा अच्छा अच्छा स्कोर ओके। होता। मैंने पेपर 1 को बहुत लाइटली लिया एंड देट वॉज माई बिगेस्ट मिस्टेक। तो पेपर 1 में आपको सबसे चैलेंजिंग क्या लगा? कौन सी यूनिट आपको सबसे चैलेंजिंग लगी? कैसे प्रिपेयर किया उसके लिए? मैम रिसर्च डाटा इंटरप्रिटेशन और ये सब तो मेरे को हो जाता है, बट कंप्यूटर एंड एजुकेशन जो वाला पार्ट होता है ना वो मुझे बिल्कुल, मतलब थोड़ा हार्ड लगता है, डिफिकल्ट लगता है, तो वो मतलब मैंने पढ़ा भी था बट वो मुझे क्वेश्चंस नहीं कर पाई थी मैं उनके एग्जाम। वो आप नहीं कर पाए थे। तो मतलब आपने प्रिपरेशन में कितना टाइम पेपर 1 को दिया, कितना पेपर 2 को दिया, कैसे आपने बैलेंस किया? मैं बता ही रही हूँ ना कि पेपर 1 को मैंने बहुत लाइटली लिया था, मैंने मतलब लास्ट के टाइम पे थोड़ा बहुत 2-3 आवर्स एवरीडे ओ बस बस सिर्फ इतना ही इतना दे ही पाए मैंने, आप। कम बहुत कम दिया था जो कि मुझे रिग्रेट हुआ, उस पे भी बराबर का फोकस, तो पेपर 1 इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट। नहीं नहीं देखिए लाइफ, आई थिंक बहुत कुछ लाइफ में ना हम एक्सपीरियंस से ही सीखते हैं। तो यस जैसे मैम, आपने फर्स्ट बार जो पढ़ा उससे आपने सेकंड बार में एक्सपीरियंस लिया कि मुझे और मेहनत करने की जरूरत है, तो आपने पेपर 2 को इतना स्ट्रांग बना लिया कि आपने नेट निकाल लिया सिर्फ पेपर 2 के दम पे। अब आपको बिल्कुल रियलाइज हुआ कि हाँ अगर JRF है तो वो पेपर 1 की जो एक एडिशनल सपोर्ट है उसकी रिक्वायरमेंट है, बिकॉज पेपर 2 आप एक लेवल तक ही अटेम्प्ट कर सकते हैं। आप नहीं कोशिश कर सकते कि मैं 100 में से 100 क्वेश्चंस कर पाऊंगा, बिकॉज 15-20 क्वेश्चंस वो लोग चैलेंजिंग देंगे ही देंगे, जो आप जहां पे आपको गेस वर्क ही करना पड़ेगा। या मैम
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही अमेजिंग. एंड मतलब आई विश कि नेक्स्ट बार और JRF क्वालिफायर्स में मुझे आपका नाम जरूर जरूर दिखना चाहिए. एंड पेपर वन पे इस बार लग जाइए, जितनी शिद्दत से जितनी मेहनत से आपने पेपर टू को पढ़ा है उतनी शिद्दत मेहनत पेपर वन में इस बार डालनी है. बिकॉज अब पेपर टू में तो आपने ऑलमोस्ट सब कवर कर लिया है, आपको सिर्फ रिविजन करके जाना है. सो पेपर वन को हम बिल्कुल बिल्कुल. एंड मैं, मेरे पूरी टीम, मैं खुद जयपुर में रहते हैं, अजमेर इज वेरी वेरी नियर टू अस. हम लोग दरगाह काफी बार जाते रहते हैं बिकॉज पुष्कर दरगाह अगर हम लोग जाते हैं तो अजमेर तो आना होता ही है. सो कभी भी जयपुर आने का मौका मिले तो प्लीज डू विजिट अस. आई वुड लव टू हैव यू इन आवर ऑफिस. तो हम लोगों के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो लोग जब भी कभी जयपुर अगर घूमने भी आते हैं तो दे मेक श्योर कि वो एक दो घंटे का टाइम निकाल के हमारे साथ में आए, तो हम लोग लंच पे उन्हें लेके जाएंगे. मतलब काफी अच्छा लगता है उनसे मिलके, उनकी स्टोरीज जान के. जी मैम, आई वुड लव टू मीट यू एंड आई वुड डेफिनेटली कम. बिल्कुल. और मेरा जैसे ही अजमेर का कोई भी प्लान बनता है आई एम गोइंग टू गिव यू अ कॉल एंड देन वी कैन कैच अप इन अजमेर देन. श्योर मैम, या डेफिनेटली. एंड विश यू very very best for the next attempt. I hope and I'm very very sure internally ki aap JRF leke aayenge and pass on my best wishes and my best regards to your family also and tell them that we all are very proud of you. Thank you so much ma'am. Ma'am, one more thing I would say. Hello, can you hear me? Yeah, yes I can hear you. Jab main matlab English literature ko subject hi is tarike ka hai and we all love English. I mean, I love English literature just because जब हम stories पढ़ते हैं तो हम कहीं ना कहीं उनसे motivation लेते रहते हैं. So जब मैं पढ़ाई कर रही थी तो Puritan age में we come across a writer John Bunyan and उनकी जो Pilgrim's Progress थी Progress. जिसको 1678 I studied it and I thought क्रिश्चियन तो मैं ही तो हूँ. मतलब आपके जो जर्नी होती है ना सिटी ऑफ डिस्ट्रक्शन से सेलेस्टियल सिटी तक जाने के लिए, तो मैंने उससे बहुत इंस्पिरेशन ली थी, बहुत ज्यादा, कि उसने कभी भी गिव अप नहीं किया. इतने सारे जो हर्डल्स आते गए, ऑब्स्टिकल्स आते गए, उनको पार कर करके, वैनिटी फेयर है ना, हिल ऑफ डिफिकल्टी, शेडो ऑफ डेथ, उन सबको पार करके आखिरकार वो पहुंच ही गया जहां पहुंच पर ही गए, तो गिव अप नहीं किया उन्होंने. तो सेम वैसे ही मैं उससे बहुत इंस्पायर हुई थी कि सेम ऐसे ही अपन को भी करना है कि जो जो भी मतलब प्रॉब्लम्स है वो सारी मतलब आती जाएंगी, बहुत सारी निगेटिविटीज होती है लाइफ में, लेकिन जब आप गिव अप नहीं करते हैं, आप छोड़ते नहीं है ना, तो आप पहुंच ही जाते हैं जहाँ पे पहुंच ही जाते हैं. एंड दिस इज सच एन अमेजिंग थिंग. मतलब मैं अपने आगे के लेक्चर्स में इस एग्जांपल को जरूर यूज करूंगी एंड आई एम गोइंग टू गिव यू द क्रेडिट फॉर दिस. आपने जितना ब्यूटीफुली ये चीज बताया है कि एक्चुअली यही है. मतलब आप लिटरेचर की कोई भी बुक उठा लीजिए, एना केरेनिना उठा लीजिए, कोई भी, हर स्टोरी आपको कुछ ना कुछ सिखाती है. आई रिमेम्बर मुझे ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में मैडम बोवरी जो टेक्स्ट है वो हम लोगों के सिलेबस में था. एंड जब मैंने मैडम बोवरी पढ़ा था तो मुझे लगा था एक लेडी जिसका इतना अच्छा हस्बैंड है, इतनी लविंग लाइफ है उसकी, बट उसके अपने ड्रीमी वर्ल्ड की वजह से शी इज नॉट एबल टू बी हैप्पी. उसने अपनी पूरी लाइफ डिस्ट्रक्ट कर ली क्योंकि कहीं ना कहीं उसका एक फेरी टेल रोमांस जीने का मन था जो लाइफ में पॉसिबल नहीं होता है. यू हैव टू एक्सेप्ट व्हाट कम्स योर वे एंड यू हैव टू होल्ड इट विद बोथ ऑफ योर हैंड. तो वो उस स्टोरी ने मुझे बहुत इंस्पायर किया था कि आपकी लाइफ में अभी जो भी है अगर हम उस चीज में खुशी ढूंढना, पॉजिटिविटी ढूंढना, ऑप्टिमिज्म ढूंढना सीख जाए, सो देयर इज नथिंग लाइक दैट. एंड आज आपका जो वैनिटी फेयर का एग्जांपल है, आई थिंक दैट इज सो एप्ट कि हम सबकी लाइफ भी यही है कि हमारी एक डेस्टिनेशन हमने ढूंढ रखी है एंड उसको पार करने में हम ग्रो होते हैं एज अ पर्सन, हम नए चैलेंजेस को पार करते हैं एंड दैट इज हाउ लाइफ टीचेस अस न्यू लेसन. मतलब वैनिटी फेयर का अगर हम एग्जांपल देखें तो उस फेयर के हिसाब से हमारे पास यहाँ पे जो डिफिकल्टीज है ना, मैंने मतलब उसको पूरी तरह से कि इट्स नॉट अ रिलीजियस एलिगरी, इट्स अ रिलीजियस एलिगरी ऑन स्टूडेंट्स आल्सो, कि आपकी लाइफ की भी एलिगरी वो वैनिटी फेयर का वही तो है ना कि इट इज अ फेयर विच इज फुल ऑफ डिस्ट्रैक्शन. आपको इतनी चीजें अल्यूर करेगी अपनी तरफ जो अपने गॉबलिन मार्केट भी पढ़ते हैं और इंस्टाग्राम और सब कुछ आपको छोड़ना पड़ेगा, आपको सब कुछ छोड़ना पड़ेगा एंड तब एग्जैक्टली तब आप पहुंच पाएंगे. मतलब उस फेयर से आपको गुजरना है, सब कुछ देखना है. वो जो आई थिंक मेरी फैमिली बहुत रिलीजियस है तो हम लोग एक चीज बड़ा अच्छा बोलते हैं कि भाई मोह माया जो भी है वो आपके आसपास है, आपको उसमें लिप्त नहीं होना है, यूज सबका करना है. आज मेरे पास लैपटॉप है जिसके थ्रू मैं आज आपसे बात कर पा रही हूँ, आई हैव अ पेन पेपर, आई हैव अ मोबाइल फोन, सब कुछ है,
तो यूज सारी चीजों का करना है, बस लिप्त नहीं हो जाना, यानी कि फिर से गुजरना है, सारी जो चकाचौंध है उसको देखनी है, बट वहीं रुक नहीं जाना है, हमें याद रखना है कि हमें आगे बढ़ते रहना है। यस मैम, तो उन बिल्कुल सबसे बिल्कुल दूर रहके आपको अपने आप को फाइंड करना है और उस वे पे लगे रहना है। तो जब आप उस वे पे स्ट्रिक्ट हो जाते हैं ना, तब आपको चीजें मिल ही जाती है। मिली जाती है। वंडरफुल एग्जाम्पल, एंड थैंक यू सो मच फॉर ब्रिंगिंग दिस न्यू इनसाइट इन माय लाइफ, बिकॉज मैं जब भी स्टूडेंट से बात करती हूँ तो हर लिटरेचर की यही खूबसूरती है कि हर इंसान हर स्टोरी को अलग एंगल से वो करता है, एंड आपको कई बार लगता है वो मैंने भी ये पढ़ा था बट मैंने कभी इस नजरिए से इसे देखा नहीं, तो आप जब वो इतने अलग अलग तरीके के इनसाइट्स को आप महसूस करते हो, तो आपको कहीं ना कहीं गूजबम्स आ जाता है कि लिटरेचर कितना बड़ा रोल प्ले करता है सोसाइटी में हम सबको इंस्पायर करने के लिए। थैंक यू सो मच डिम्पल फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर दिस इंटरव्यू, वी आर वेरी वेरी ब्लेस्ड एंड इट वाज लवली मीटिंग यू। थैंक्स टू यू टू मैम फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी टू टॉक टू यू, बिकॉज टिल नाउ आई वॉज जस्ट लिसनिंग टू यू एंड नाउ आई कैन हेयर यू एज वेल एंड आई कैन सी यू, यू नो इट्स अ 1-to-1 कॉन्वर्जेशन विद यू, इट्स रियली अ प्लेजर टू मी, इट्स रियली थैंक यू थैंक यू थैंक यू। ओके थैंक यू एंड वी आर मैम। गोइंग टू वेरी सून मीट पर्सनली, दिस वॉज अ वर्चुअल मीटिंग, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू अ पर्सनल मीटिंग एज वेल। श्योर मैम, आई वुड डेफिनेटली कम टू यू। श्योर श्योर ओके बाय बाय, थैंक कॉन्ग्रेचुलेशंस वंस अगेन, यू मैम, बाय बाय। बाय।